व बरकातहू जिसने ये बयान नहीं सुना उसने कुछ नहीं सुना मौलाना सत्तार साहब की बहुत ही आला कारगुजारी ज़िंदगी के असूल, बीवी को करने पर जन्नत मिलने का किस्सा बहुत ही आला बयान तमाम दोस्त देखे हज़रत निज़ामुद्दीन के पास हज़रत मेरा भाई हर चीज में मेरे लिए रुकावट डालता है तकलीफ देता है परेशान करता है अब मेरा दिल करता है कि मैं भी इसके साथ वही मामला करूं तो फरमाया बेटे अगर कोई तेरे रास्ते में कांटे बिछा देता है तो तू भी अगर कांटे बिछा देगा तो फिर तो सारी दुनिया में कांटे ही कांटे हो जाएंगे ऐसा कर वो कांटे बिछा दे तू उसके साथ खैर खाई का मामला कर वो कांटे हटा ले अगर जैसे वो कर रहा है वैसे मैं भी करूंगा तो फिर तो नफरतें फैलेंगी ना फिर तो दिल टूटेंगे अथानवीर रहम तो ने एक वाक्य लिखा एक शख्स का इंतकाल हुआ और किसी अल्लाह वाले के दिल के अंदर दिल में आप में ख्याल आया कि अल्लाह ने उसकी बख्शिश कर दी ये कोई हदीस तो नहीं है कुरान नहीं है लेकिन इबरत के लिए बसौत ये चीजें हो जाती हैं अल्लाह रोलित किसी के दिल में डाल देता है सच्ची ख्वाब आ जाती है तो उसने पूछा कि अल्लाह ने क्या मामला किया है कहा अल्लाह ने बख्शिश का मामला किया और एक ऐसे अमल से किया है जो मुझे याद भी नहीं था का क्या कहा एक मरतबा मेरी औरत ने मेरे साथ ऐसा रवैया इख्तियार किया कि मेरा जी चाह कि मैं इसे तलाक दे दूँ लेकिन मैंने फिर सोचा है तो ये अल्लाह की बंदी अल्लाह की बंदी को दरगुजर कर दो फरमाया अल्लाह को यह अमल इतना पसंद आया क्योंकि खालिश अल्लाह के लिए था तो अल्लाह रबुल इजत ने फरमाया दुनिया में तूने मेरी बंदी को माफ कर दिया आज मैंने तुझे माफ कर दिया अरे अल्लाह के लिए क्या मुश्किल है कौन सा अदा कौन सा तर्ज अमल उसे पसंद आ जाए अरे वो अल्लाह तो जानवरों के साथ अल्लाह के लिए शफकत करने पर बख्शिश कर देता है कुत्ते को पानी पिलाने पर हा? उस पर बख्शिश कर देता है अगर किसी मखलूक के साथ ये खैर खाई की अल्लाह के लिए और दरगुजर का मामला कर दिया माफ का मामला कर दिया तो अल्लाह नहीं देख रहा क्या वकान अल्लाह शाहकिन आलिमा वो बड़ा कदरदान है वो बड़ा कदरदान है तो अल्लाह के लिए दरगुजर कर दो कि अल्लाह की बंदी है जाना एक बहुत बड़े बुजुर्ग थे और उनकी बीवी बड़ी तलख मिजाज थी तो एक मरतबा अपने शगिद को भेजा तो अंदर से जवाब बड़ा सख्त आया तुम्हारा उस्ताद ऐसा तुम्हारा बुजुर्ग ऐसा तो शेदा शग शेद हैरान क्यारत मामला अजीब है आपके घर में तो हजरत के पास तो छोड़ क्यों नहीं देते फरमा आज जो दुनिया के अंदर मेरी शोहरत का डंका बजा हुआ है वो इसी खातून की वजह से तो है कि मैं सबर और तहम्बुल का मामला करता हूं अल्लाह रब्बुल हजरत ने मेरे साथ ये सारा खैर का मामला किया हुआ है पता नहीं अल्लाह किस अंदाज से नवाज दे कौन से नेकी कबूल हो जाए ये तो फिर याद रखें ऐसे घर करो के अंदर रहमत के दरवाजे बंद हो जाया करते बरकतों के दरवाजे बंद हो जाया करते तोड़ पसंद नहीं अल्लाह को बुग्ज पसंद नहीं कीना पसंद नहीं इख्तलाफ पसंद नहीं इसलिए मेरे अजीजों हम अपनी जिंदगी का जायजा लें कि हम अखलाक के किस मरतबे पर फायज अल्लाह के भी दरगुजर कर दिएगा तो भाइयों हमने ये बयान सुना बहुत ही अला गुजारी जनाब ने बयान की है तो इससे हमें इबरत हासिल करना चाहिए और हमें दुनियावी जिंदगी को छोड़कर आखिरत की ज़िंदगी अपनाना चाहिए और दुनिया में ऐसे काम करना चाहिए जिससे अल्लाह अल्लाह के महबूब खुश हो तो दीन इस्लाम का काम करें इसी में हमारी भया है जजाक